चलो आप आगे आप ऊपर से जाओगे। ज़्यादा पानी है। अच्छा ये पकड़ो ना फिर। पीले वाले स्लिप करेंगे। चलो आप इधर भी चले जाओ। हाँ ऐसे ही करता हूँ। इधर तो पानी ज़्यादा है ना। इधर आप वीडियो बंद करनी पड़ेगी। ये जगह थी जी सबसे मुश्किल। यहाँ ज़रा पानी छोटे भाई कह रहे थे काफ़ी गहरा है, इस वजह से यहाँ ऊपर से आना पड़ा। चलो चलो क्या नाम है छोटे भाई आपका? हैं अब्दुर्रहमान भाईजान। आज हमारे गाइड है, टूर गाइड है, ये हमें लेके आया यहाँ पे। मुझे आइडिया नहीं था इस जगह का, तो ये छोटा भाई मुझे कहता है कि मैं लेके चलता हूँ आपको। खतरनाक रास्ता है, मैं अगर अकेला आता तो मैं आधे रास्ते से वापस चला जाता। इस पर नहीं रखना, स्लिपरी है ये। इधर से आ जाता हूँ। शूज़ मैंने अब्दुर्रहमान को पकड़ाए हुए हैं क्योंकि मेरे एक हाथ में कैमरा है, इस वजह से मजबूरन पकड़ाए हैं, वरना मैं खुद पकड़ लेता। ये दूँ? किस क्लास में पढ़ते हो? आजकल लोग कम आते हैं, वैसे लोग आते रहते हैं इधर ज़्यादा। अभी सीज़न शुरू होगा। चलो चलो, अभी गर्मियों में ज़्यादा लोग आते हैं।